ଆନୁଷ୍ଠାନିକ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଖବର ସହ ମଧ୍ୟାହ୍ନ ଖବରକୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ମୁଁ ନିବେଦିତା ବୁଲେଟିନ୍ ଆରମ୍ଭ କରିବା ହେଲେ ତା ପୂର୍ବରୁ ହେଡ୍‌ଲାଇନ୍ସ ନୟାଗଡ଼ ନାବାଳିକା ହତ୍ୟା ପ୍ରସଙ୍ଗରେ ବଡ଼ ଖୁଲାସା ହାଇକୋର୍ଟଙ୍କ ସିଟିଂ ଜଜ୍ଙ୍କ ତତ୍ତ୍ୱାବଧାନରେ ତଦନ୍ତ ପାଇଁ ଚିଠି ଲେଖିନାହାନ୍ତି ସରକାର ସୂଚନା ଅଧିକାର ବଳରେ ଖୋଲିଲା ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କ ପୋଲ କୋର୍ଟ ମନିଟର ନୁହେଁ ଏସ୍ଆଇଟି ଆସନ୍ତାକାଲି କରୋନା ଟିକାକରଣର ଶୁଭାରମ୍ଭ କରିବେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଆରମ୍ଭ ହେବ ବିଶ୍ୱର ସବୁଠୁ ବଡ଼ ଟିକାକରଣ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ପ୍ରଥମ ଦିନରେ ଦେଶର ପ୍ରାୟ 3 ଲକ୍ଷ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟକର୍ମୀଙ୍କୁ ଦିଆଯିବ ଟିକା ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ରେ ବିଲରୁ ମୁଣ୍ଡବିହୀନ ମୃତଦେହ ମିଳିବା ଘଟଣା ଶରୀରର ବିଭିନ୍ନ ଅଙ୍ଗ ଖୋଜୁଛନ୍ତି ଡଗ୍ ସ୍କ୍ୱାଡ୍ ଓ ଅଗ୍ନିଶମ ବାହିନୀ ପୋଖରୀରୁ ମିଳିଲା ମୃତକଙ୍କ ମୁଣ୍ଡ ଓ ଗୋଡ଼ କାଲି କିରେଇ ପଞ୍ଚାୟତ ନିଖୋଜ ରମେଶ ସିଂଙ୍କ ମିଳିଥିଲା ମୃତଦେହ କଟକରେ ପୁଣି ନକଲି କାରଖାନା ଥାବ ସଦର ଥାନା ଶାସକ ଗାଁରେ ଚଢ଼ଉ କରି ନକଲି ଜର୍ଦ୍ଦା ଓ ପାନ ମସଲା ଜବତ କଲା ପୁଲିସ କାରଖାନାରୁ ବିପୁଳ ପରିମାଣର ନକଲି ଜର୍ଦ୍ଦା କେମିକାଲ ଜବତ ନୟାଗଡ଼ରେ ବିଳମ୍ବିତ ରାତିରେ ପେଟ୍ରୋଲ ପମ୍ପରେ ବୋମା ମାଡ଼ ଖଣ୍ଡପଡ଼ା ଥାନା ସିଂହପଡ଼ାରେ ତେଲ ପକାଇବାକୁ ନେଇ ବଚସାରୁ ବୋମା ମାଡ଼ ଅଭିଯୋଗ ବୋମା ଫିଙ୍ଗି ଯୁବକ ଫେରାର ସିସିଟିଭିରେ ଦୃଶ୍ୟ କଏଦ ଭୁବନେଶ୍ୱର ନନ୍ଦନ ବିହାର ଅଞ୍ଚଳରେ ଅଗ୍ନିକାଣ୍ଡ ସୁଭଦ୍ରା ଆପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ନିକଟରେ ଏକ କବାଡ଼ି ଗୋଦାମରେ ଲାଗିଲା ନିଆଁ ସମସ୍ତ ସାମଗ୍ରୀ ଜଳିପୋଡ଼ି ପାଉଁଶ ନିଆଁକୁ ଆୟତ କରିବାକୁ ଅଗ୍ନିଶମ ବାହିନୀର ଉଦ୍ୟମ ଜାରି କୋରାପୁଟ ଲମତାପୁଟରେ ଗଞ୍ଜେଇ ଭର୍ତ୍ତି ବୋଲେରୋ ଜବତ ଘଟଣାରେ 2 ଜଣ ଗିରଫ ମାଛକୁଣ୍ଡ ଥାନା କନାଗାଁ ନିକଟରେ ପାଟ୍ରୋଲିଂ ବେଳେ ପୁଲିସର ଚଢ଼ଉ 134 କେଜି ଗଞ୍ଜେଇ ଜବତ ଏବଂ ପୁରୀ ବ୍ରହ୍ମଗିରିରେ ଆଜିଠୁ ଚିଲିକାରେ ଉଦ୍ଭିଦ ପ୍ରାଣୀ ଗଣନା ଚିଲିକା ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ଅଥରିଟି ଦ୍ୱାରା ଫ୍ଲୋରାଫୁନା ଆରମ୍ଭ 8 ଜଣିଆ ଟିମ୍ ଦ୍ୱାରା ଚାଲିଛି ଗଣନା କାର୍ଯ୍ୟ ବୁଲେଟିନ୍ ଆରମ୍ଭ କରିବା ସେହି ବଡ଼ ଖବରରୁ ସେହି ଚର୍ଚ୍ଚିତ ଖବରରୁ ପରିହତ୍ୟା ପ୍ରସଙ୍ଗରେ ବଡ଼ ଖୁଲାସା ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କ ପୋଲ ଖୋଲିଲେ ସୂଚନା ଅଧିକାର କର୍ମୀ କୋର୍ଟ ମନିଟର ନୁହେଁ ଏସ୍ଆଇଟି ଜଣେ ସିଟିଂ ଜଜ୍ଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ମାମଲାର ତତ୍ତ୍ୱାବଧାନ ପାଇଁ ହାଇକୋର୍ଟକୁ କୌଣସି ଚିଠି ଲେଖିନାହାନ୍ତି ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଏ ସମ୍ପର୍କିତ କୌଣସି ଚିଠି ହାଇକୋର୍ଟରେ ପହଞ୍ଚିନଥିବା କହିଛନ୍ତି କୋର୍ଟ ସୂଚନା ଅଧିକାର ଆଇନ ବଳରେ ମିଳିଛି ଏ ତଥ୍ୟ ଏଭଳି କରି ରାଜ୍ୟବାସୀଙ୍କୁ ଧୋକା ଦେଇଛନ୍ତି ରାଜ୍ୟ ସରକାର କାରଣ ଏହା କୋର୍ଟ ମନିଟର ବୋଲି କହି ଆସୁଥିଲେ ରାଜ୍ୟ ସରକାର 28 ନଭେମ୍ବରରେ ଏନେଇ ସନ୍ତୋଷ ବାଲା ଚିଠି ଲେଖିଥିବା ସାମ୍ନାକୁ ଆସିଥିଲା କିନ୍ତୁ ସୂଚନା ଅଧିକାର କର୍ମୀ ହେମନ୍ତ ପଣ୍ଡାଙ୍କ ଆବେଦନରେ କୋର୍ଟ କହିଛନ୍ତି ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କ ପାଖରୁ ସେଭଳି କୌଣସି ଚିଠି ହସ୍ତଗତ ହୋଇନାହିଁ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ମୁତାବକ ଜଣେ ସିଟିଂ ଜଜ୍ ଅଧୀନରେ ଏସ୍ଆଇଟି ଗଠନ ହେବା କଥା ଏନେଇ ବି ବାରମ୍ବାର କହି ଆସୁଥିଲେ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଡିଜିପି ମଧ୍ୟ କୋର୍ଟ ମନିଟର ବୋଲି କହିଥିଲେ କିନ୍ତୁ ଏବେ ଏହି ଖୁଲାସା ପରେ ସ୍ପଷ୍ଟ ହୋଇଛି ଯେ ଏସ୍ଆଇଟି କୋର୍ଟ ମନିଟର ନୁହେଁ କ୍ୟାପ୍ଟେନ୍ ମନିଟର ରାଜ୍ୟବାସୀଙ୍କୁ ମହାମିଛ କହିଛନ୍ତି ରାଜ୍ୟ ସରକାର ପରି ପ୍ରସଙ୍ଗରେ ରାଜ୍ୟବାସୀଙ୍କୁ ଭୁଆଁ ବୁଲାଇଛନ୍ତି ହାଇକୋର୍ଟଙ୍କ ତଥ୍ୟରୁ ସ୍ପଷ୍ଟ ହେଲା ଯେ ଏସ୍ଆଇଟି ନିରପେକ୍ଷ ତଦନ୍ତ ହୋଇନାହିଁ କାରଣ ମାମଲାରେ ମନ୍ତ୍ରୀ ଅରୁଣ ସାହୁ ଓ ତାଙ୍କ ଘନିଷ୍ଠ ସହଯୋଗୀଙ୍କ ସମ୍ପୃକ୍ତି ଅଭିଯୋଗ ଥିବାରୁ ବାରମ୍ବାର ମାମଲା ପ୍ରଭାବିତ ହୋଇଥିବା ଅଭିଯୋଗ କରି ଆସୁଥିଲା ପରୀର ବାପା ମା ଏହି କୋର୍ଟ ମନିଟର ନୁହେଁ ସ୍ପଷ୍ଟ ହେବା ପରେ ତଦନ୍ତରେ ନିରପେକ୍ଷତା ନେଇ ବଡ଼ ପ୍ରଶ୍ନବାଚୀ ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଛି ଗତ 6 ଜାନୁଆରୀ ସୁଦ୍ଧା ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କର କୌଣସି ଚିଠି ମାନ୍ୟବର ହାଇକୋର୍ଟଙ୍କର ହସ୍ତଗତ ହୋଇନାହିଁ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଅନୁସନ୍ଧାନକାରୀ ଦଳ ମାନ୍ୟବର କାର୍ଯ୍ୟରତ ବିଚାରପତିଙ୍କ ଅଧୀନରେ ହେବ ତତ୍ତ୍ୱାବଧାନରେ ହେବ ମନିଟରିଂରେ ହେବ ବୋଲି ଯାହା ସରକାର ଘୋଷଣା କରିଥିଲେ ସେହି ଚିଠି ଆଜି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମାନ୍ୟବର ହାଇକୋର୍ଟ ପାଇନାହାନ୍ତି ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କ ଠାରୁ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଯେଉଁ ଚିଠି ଲେଖିବା କଥା ଚିଠି ଲେଖିନାହାନ୍ତି ସିଧାସଳଖ ଭାବରେ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଏତେ ବଡ଼ ଗୋଟେ ମର୍ମସ୍ପର୍ଶୀ ଘଟଣାରେ ରାଜ୍ୟର ଜନସାଧାରଣଙ୍କୁ ସିଧାସଳଖ ଭାବରେ ଠକି ଦେଇଛନ୍ତି ରାଜ୍ୟ ସରକାର ହାଇକୋର୍ଟ କାର୍ଯ୍ୟରତ ଜଣେ ସିଟିଂ ଜଜ୍ର ଅଧୀନରେ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଅନୁସନ୍ଧାନକାରୀ ଦଳ ଗଠନ କରିବା ଯାହା ଘୋଷଣା କରିଥିଲେ ଏହାକୁ ନେଇ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଭୁଆଁ ବୁଲେଇ ଦେଇଛନ୍ତି
आसंता काली सारा देश में आरंभ हेब टीकाकरण। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सका 10:30 वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग जरिया टीकाकरण अभियान आरंभ करेंगे। इस समय समस्त राज्य और केंद्र शासित अंचल मोट 2006 कोरोना टीका सेंटर जोड़ी हे। अवसर में प्रधानमंत्री कोविन कोविड वैक्सीन इंटेलिजेंस नेटवर्क आप शुभारंभ करेंगे। जो मैंने टीका नेबे से माने आप जरिया प्रथम पंजीकरण करेंगे। आधार कार्ड पैन कार्ड ड्राइविंग लाइसेंस भली 12 दलिल माध्यम पंजीकरण करा टीका जरिया सरकार स्टॉक बाबद तदारख करेंगे। अभियान प्रथम दिन में प्राय 3,00,000 स्वास्थ्यकर्मी को 2,934 केन्द्र में टीकाकरण करा। प्रत्येक टीकाकरण अधिवेशन में सर्वाधिक 100 जन टीका नेबे। कालीठ राजधानी भुवनेश्वर 6 हस्पिटाल आरंभ हो टीकाकरण। कैपिटल हस्पिटाल यूनिट 4 किम्स सम एवं एम्स टीकाकरण। प्रथम दिन प्रति वैक्सीनेशन सेंटर में 100 जन को टीका दिजापी व्यवस्था हो। आम सीएसआर एक्टिविटी रे सीएमपीडीआई तरफ रे से माने हमको गोटे भलो पब्लिक टॉयलेट एठी करी करी दे छंती। फाइनली इट विल मेंटेन बाय द बीएमसी एंड ए बढ़िया। हमें जेते कि हमार बड़ो बड़ो ऑर्गेनाइजेशन अच्छा सबों को भी रिक्वेस्ट करी थिलु। सो वी आर वेरी होपफुल कि भविष्य रे और बड़ो बड़ो कंपनीज माने पब्लिक पीएसयूज माने से हमको ये बढ़िया हेल्प करेंगे। मीनवाइल हमें जेते कि हमार एग्जिस्टिंग टॉयलेट अच्छी सबों को रिनोवेट एंड तार स्टैंडर्ड ये करीबा पाई पूरा लागी छु। एंड ऑलमोस्ट ऑल द पब्लिक टॉयलेट्स हमें पूरा तार क्वालिटी को इम्प्रूव करु छु। अपन माने जाए करी जो भी एग्जिस्टिंग टॉयलेट अच्छी ताको देखी परिवे। गुड़ाए जगह रे काम भी आरंभ हो जाए छी जेमती सत्यनगर रे अच्छी दैट सेटा भी पूरा एकदम नुआ करा होची। सो वी आर ट्राइंग की जो टॉयलेट रा स्टेटस अच्छी ताको हमें पूरा रिवोल्यूशनरी चेंज करियो। ओडिशा फ्राइड ऑफ इंडिया कॉर्पोरेट एक्सलेंस अवार्ड 2021 पुरस्कार वितरण समारोह अनुष्ठित हो जाए। मुख्यमंत्री नवीन पटनायक कार्यक्रम को उद्घाटन करिसंती। बीजेडी नेता मानकु केंद्र पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस और इस्पात मंत्री धर्मेन्द्र प्रधान पुरस्कृत और सम्मानित करते। पश्चिम ओडिशा विकास परिषद अध्यक्ष असित कुमार त्रिपाठी मुख्य वक्ता भाव जोगद। कटक सदर अंचल विपुल परिमाण विषाक्त तो नकली जर्दा जबत हो। सासुल गांव 4 क्विंटाल नकली जर्दा जबत करने जड़क अटक रखी पुलिस। सूचना अनुसार सदर थाना अंतर्गत सासुल गांव में चली कारखाना पुलिस पक्षर् अतर्कित भाव चढ़ऊ कर नकली जर्दा केमिकाल विभिन्न नामीदामी कंपानी लोगो आदि जबत कर। आज एककालीन 3 गोदाम चढ़ऊ कर पुलिस। पूर्व कटकु नकली घी कारखाना मसला कारखाना सस् कारखाना आदि जबत कर। सुंदरगढ़ किरेई पंचायत गांवसाथी रमेश सिंह निखोज घटना काली कटाहत और देह पर आज मिली कटामुंड। भवानीपुर शीतल भंडार निकटर कटामुंड उद्धार कर। गत 13 तारीखर किरेई ग्राम पंचायत निखोज थिबा गांवसाथी रमेश सिंह खंड विखंडित मृतदेह उद्धार हो। प्रथम रमेश कटाहत बिल मध्य उद्धार होता। कटाहत मिलबार प्राय 4 घंटा पर मिली खंड विखंडित मृतदेह। गतकाली संध्या एक कुकुर कटाहत को धरी टाउन थाना अंतर्गत होटेल पछपटे बुलुवा बेले किसी लोक देख पुलिस को खबर देते। कटाहत को रमेश बड़ भाई देखापर यह भाई चिह्नट करते। पुलिस और साइंटिफिक टीम घटनार तदंत आरंभ करते। रमेश खंड विखंडित मृतदेह को पुलिस उद्धार कर। भवानीपुर निकटस्थ एक पोखरी भितर मृतदेह ठाब कर। मृत रमेश दुई हाथ गोड़ कटा जाता बेले मुंड कटा जा। तेज किए भाई जघन्य हत्या कला वर्तमान पर्यंत जमापड़ना। घटनास्थल में पुलिस पहुंची तदंत जारी रखी। माने हमें जितकी जानवर हिसाब रे तांकर संगे थिला हमें 3टा रे ताके देखिछु। से तार संगे भजा संगे थिला तार गाड़ी रे बसिकरी माने से जी थिला। आउ फिर हमें संध्या बेलु आउ ताके हमें नी देखी। 3टा रो बाद आउ हमें ताके नी देखी के हमें हमर जानवर थी छुटिया मुटिया एटा खाइबार पीबार झगड़ा रो कारण। माने एडा माने धर दूं 10 दिन आगे रे से झगड़ाटा हेइथिला।
से तार कारण रे मझीरे कथाबार्ता नहीं होता तार प्लान थिला कि काण थिला फिर सांगे रे खाइबार पीबार बसले आउ एंता हेबा के जानला से भी जानलानी आराम रे तार संगे बुलला एटा मर्डर है आज्ञा पूरा माने तांकर फैमिली लोक पूरा माने समस्ते मिसिकरी प्लान करिकरी मारिच आमर आज संध्या 4:30 पाखापाखि गोटे मिसिंग रिपोर्ट आसला कि गोटे 32 वर्षर जे मानस रमेश सिंह नामकर मिसिंग अच्छा घर अलमोस्ट सिमिलर टाइम रे गोटे इनफर्मेसन आसला कि गोटे बिलरे गोटे खंडित हाथ मिली बोली इनफर्मेसन को बेस करके आम गोटे सर्च पार्टी टीम कन्स्टिट्यूट कराइला आईएसी टाउन पीएस विभत प्रधान लीडरशिप अंडर में जो गोटे प्लाटून फोर्स डिप्लॉय कराई लाइन पैटर्न रे आमर सर्च ऑपरेशन ये कंडक्ट कराई आफ्टर 4 hours सर्च ऑपरेशन करे पाखापाखि वर्तमान आम को बॉडी रो अन्य कौन सी किसी पार्ट मिली फर्दर सर्च ऑपरेशन आम जारी अच्छी आगामी इनफर्मेशन आसला पर किसी कह कण आज्ञा से मु तो कण होता कि नहीं जानी किंतु तार साथी गला से आगर दिन भी ता सहित पीला भजाओ राम सहित से पीला आली भी ता सहित गला गाड़ी में बसिक गाड़ी गला पर तार देखा ना कि मोबाइल भी सुई जाओ 3:30 आज 3:30 शत्रु तो थी बेले तो एमती हत्या कर आगर किसी नहीं सहित बुलाबूली करूले आ मझीरे से छाड़ी था तापर पर दिन ठू से सांग हेले आली 3:00 ता सहित गला दलित तो नाबालक को जौन निर्यातना मामलें पूरी टाउन थाना पुलिस मार्कंडेश्वर साही अलई लेन यात्री गुमास्ता भाव काम कर सुकांत महांति को गिरफ्त कर मटन खावाक देवाक सुकांत पीड़ित तो नाबालक को तार बुढ़ीमा निकटर निज घर को नहीं जौन निर्यातना दे अभोग पुलिस अभोग को भित्तिक भारतीय दंडविधि आईन 342, 377, 504, 506, 4 पोस्को आक्ट एवं एससी एंड एसटी आक्ट बल में मामला रुजु कर गिरफ्त कर सामान्य बचसारू पेट्रोल पंप उड़ाई देवा बम पकाइले दुर्बृत्त नयगढ़ जिला खंडपड़ा थाना सिंगापड़ा पेट्रोल पंप घटी एभली घटना निया लगा जाइतिबा युवक जड़क गड़िया साई पंचायत पत्थरखंड गाँवर बानांबर माझी खंडपड़ा पुलिस घटनास्थल में पहुंची तदंत चलाइबा उक्त युवक को काबू करने को विभिन्न स्थान में खानतलासी चलाई गतल युवक जड़क एक बोतल आनी पेट्रोल पंप पेट्रोल मागिथिले तबे मापक को नहीं पेट्रोल पंप कर्मचारी एवं उक्त युवकों मध्य बचसा होता तेणु पेट्रोल पंप एक बोमा पकाई दुर्बृत्त निया लगे अभियोग कर पेट्रोल पंप मैनेजर पुणी जलिला जौतुक जुई भद्रक बौद्धपुर अंचल में अरुण कुमार पंडा झील विष्णुप्रिया पंडा रामकृष्णपुर गांवर महेन्द्र कुमार मिश्र सान पु प्रदीप मिश्र को बहुत करते बहार किद झील गर्भवती हो शाशुघर लोके बाप घर को पठाई विष्णुप्रिया सेठे प्रसव करने पर लोके शाशुघर को पठाई कितु यापर झील फासी बापघर लोक फोन आ घर लोके शाशुघरे पहुंची झील को मेडिकल नहीं मात्र मृत्यु होता डाक्तर घोषणा करते तेरे जौतुक झील को हत्या कर विष्णुप्रिया बापा सिमुलिया थाना अभियोग कर रामकृष्णपुर निवासी महेन्द्र मिश्र पु प्रदीप मिश्र स्थान बाहर देसी बाहर 2 मास पर झील गर्भवती हाँ कहे आम को पारिमुनि आम घर दूर डाक्तरखाना तुम नहीं जाओ ये डेलीवरी पर आमको छाड़ब आम आठ रखनु 8 मास डेलीवरी है नर्सिंग होम डेलीवरी सीजरी आम सब खर्च वर्च करूँ कलापर सी देखने जमी झील हो नर्सिंग होम रू सांगे सांगे पलैले आउ कहीं रही तापर कहले 21 आम घर करमु झील को लेकिन छाड़ यही गत सोमवार नहीं झील को छाड़ी ताकि मो सान भाई झील गोटे 10-11 वर्ष जाता सी का रात 12:45 फोन कला बापा सुनानी फासी ये कहला बेलू ता हाथ मोबाइल छोटे ने आम 4 भाई मुझे पहुँचिकी
ଗଲା ବେଳକୁ ଝିଅ ଦେହ ଗରମ ଲାଗୁଛି, ଆମେ ତାକୁ ଧରିକି ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ମେଡ଼ିକାଲ ପଳେଇ ଆଇଲୁ। ତାଙ୍କର ମୂଳ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଥିଲା ଯେ ତାଙ୍କର ପୁଅ ହେଇଥାନ୍ତା ଝିଅ ହେଲା। ଥାନାକୁ ତ ଖବର ଦେଲେଣି? ହଁ, ଥାନାର ଆମେ ଏଠି ଶିମୁଳିଆ ଥାନାର ଏତଲା ଦେଇକି ଆସିଛୁ। ତେଣୁ ମୁଁ ନିବେଦନ କରୁଛି ଆମକୁ ନ୍ୟାୟ ମିଳୁ, ମୋ ଝିଅ ଯେମିତି ଉପଯୁକ୍ତ ନ୍ୟାୟ ପାଉ। अयोध्या श्रीरामों एक भव्य विश्वस्तरीय मंदिर निर्माण पर श्रीराम जन्मभूमि तीर्थक्षेत्र न्यास पक्ष आज आरंभ हो पांठि संग्रह कार्यक्रम। न्यास कर्मकर्ता श्रीमंदिर सिंहद्वार निकट में प्रदीप जलाइवापर आरंभ हो एक विराट शोभायात्रा। शोभायात्रा शताधिक पुरुष और महिला अंशग्रहण कर नगर परिक्रमा करते। पांठि संग्रह कार्यक्रम में विभिन्न व्यक्तिशेष स्वेच्छा लक्षाधिक टंका राम मंदिर निर्माण पर दान करसंता 31 तारीख पर्यंत न्यास कर्मकर्ता घर को घर बुली पांठि संग्रह करने कार्यक्रम रही। पुरी समेत ओडिशार समस्त रामभक्त जोड़ापी अभियान एक सेतु पर कम कर राम मंदिर निर्माण पर दलमत निर्विशेष समस्ते कार्यक्रम में सामिल होगा आह्वान दिया जाए। उद्घाटन दिवस में पूरी विधायक निजर एकमास दरमा दान करे घोषणा करम मंदिर निर्माण कार्यक्रम उदबृद्ध हो जड़े छात्र निज हाथ खर्च पांठि 11,101 टंका दान कर। आज मुझे 11,101 टा दान करुच्ची राम मंदिर निर्माण तो बहुत खुशी कारण राम जेहतु आम समस्त मर्यादा पुरुष तेज मंदिर निर्माण जी परिश्रम होता फल आज पारे से बहुत खुशी अनुभव करुच्छे। आज जगन्नाथ महाप्रभु मंदिर पाखे महाप्रभु आशीर्वाद नहींक्र पवित्र राम मंदिर तैयारी हम अयोध्या भारतवासी जो हिंदू मान जो इच्छा थी से सफल है जनसाधारण भक्त पैसा रे मंदिर निर्माण हम यह इच्छा हिंदू मान इच्छा समस्त इच्छा आम गर्वे कहींपर राम मंदिर आमर आम भारत बर्षर तेणुक मोर अनुरोध अच्छी आम जिते पुरीर भाई भौनी माने अच्छे मंदिर निर्माण करने आम सहयोग रे भगवान श्री राघवेन्द्र जो श्रीमंदिर तोला हो श्रीमंदिर निमंत निधि संग्रह कर कार्यक्रम यू आरंभ हो पुरीर समस्त मठाधीश मानकर माध्यम सहयोगित दिग्दर्शन आज पुरीर जो आम विश्व हिंदू परिषद कार्यकर्ता मैंने अच्छा से मैंने समस्ते जो निधि संग्रह कार्यक्रम आम श्रीराम जन्मभूमि न्यास जो निधि का संग्रह हो आज 15 तारीख ठार 1 तारीख 31 तारीख पर्यंत ये कार्यक्रम 15 दिन धरिक चलो ये समस्त राम भक्त मैंने राम प्रेमी मैंने राम ही आम जीवन राम ही आम आत्मा तेणु तक मंदिर पर जो अनेक दिन पर जो सुजोग जुटी जो कार्यक्रम हाथ को निया से कार्यक्रम सुखर भाव हम से जगन्नाथ पाखे दीपदान कर आज ये कार्यक्रम आरंभ हो। मकर संक्रांति ठारू माघ पूर्णिमा पर्यंत समग्र भारत बर्षर अभियान चालू रही ओडिशारे 15 तारीख ठार जानुरी 15 तारीख ठार जानुरी 31 तारीख पर्यंत ये अभियान कार्यक्रम चालू रही जड़े न्यूनतम भिक्षासी हो पछे के से 10 टंका सहयोग कर राम मंदिर निर्माण गुंडीची उषा भाई सहयोग कर प्रत्येक परिवार को पाखे आग्रह अच्छी 100 टंका लेखाएं तदुर्ध जहाँ आपण को रुचि अच्छे से बाध्य ना जुक्ति ना प्रभु कार्यपाई जीवन में एकम्र थर गोटे थर सहयोग करतु एवं प्रभु कार्य निजक सहयोग करतु यही आशा कामना रखी आज उद्घाटन कार्य आरंभ कर। आज जातीय आर्मी दिवस उपलक्षे कुंभारपड़ार शाश्वत रंजन साहू दियाशिली काठी कलाकृति निर्माण कर शुभेच्छा बार्ता जन 2254 दियाशिली काठी एक टैंक तैयारी से पुरीर यह बार्ता पठाई देशर सुरक्षा निमंत सर्वदा प्रहरी भाव मुतयन देशर जवान प्राण को बलिदान कर देउछन्ते तेणु भारतीय सेना को शुभेच्छा जनाई और सेमान बलिदान को मन पकाइबा सह सही कलाकृति करिसेंति। ए टैंकर निर्माण करने को शाश्वत को 6 दिन समय लगता बेले 9 इंच लंब और 8 इंच प्रस्त रही। इंडियन आर्मी डे आज हूँ इंडियन आर्मी डे यहाँ भिन्न रंग में शुभेच्छा जनवाक जाए मुझे काठी में इंडियान आर्मी टैंक प्रस्तुत करें मत 6 दिन समय लगी यार उच्चता 9 इंच और चौड़ा 8 इंच एर 2256 डीएससी काठी व्यवहार होती देशर वीर जवान मैंने निज जीवन में बलिदान देवा पछाऊ ना आम देश यही वर्ष 23 तारीख तम
ଇଣ୍ଡିଆନ ଆର୍ମି ଡେ ପାଳନ କରିବାକୁ ଯାଉଛି। कटक वनखंड टांगी चौदार ब्लक करंजी पंचायत में हाथी आतंक विलंबित राति में बड़ुआ हाथीपल हईड़ापाड़ गांव में लोकों घर भांगा सह आक्रमण कर दुई बखरा घर भांगा सह घरे समस्त आसबावपत्र नष्ट हाथीपल से वन विभाग घटनास्थल में पहुंची लोकं सहायता नक चली जाता अभोग कर ग्रामवासी। गंजाम रे माती छंती 14 टिकिया हाथीपल गंजाम जिला हिंजिलीकाटू ब्लक मकरझोल पंचायत एवं कुकुड़ाखंडी ब्लक अंतर्गत सातपहंटी ठारे माती छंती हाथीपल दीर्घ पांच दिन धरी हाथीपल अंचल को आसीथिबा सूचना मिली। अंचलवासींकर फसल नष्ट करिबा सह साईती रखिथिबा धान को मध्य नष्ट करिबारे लागी छंती हाथीपल जाकी अंचलवासींक मध्यरे चिंतार कारण पलटिछि। अनेबडे वन विभाग पक्षरु मध्य दिन राती पेट्रोलिंग करा जाउछि हाथी गतिविधि उपरे वन विभाग नजर रखी। थम्बुनी चाषी को दुर्दशा टार्गेट पूरण जो विभिन्न मंडी में संग्रह होनी धान बाध्य दलाल हाथ में सुनार फसल टेकवा को बाध्य चाषी पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण चारिड़े देखा मिली सामान दृश्य। अनेपटे सरकार दलाल पोषा नीति जो चाषी दुर्दशा बढ़ुवा अभोग आजेपी मंडी अचल दलाल सक्रिय मंडी में पड़ रही हजार हजार धान बस्ता टोकन लैब्स जो दलाल को बिक्री बाध्य चाषी ओडिशार भातहांडी कहुवा बरगड़ में कांदुची चाषी टोकन लैब्स जो बिक्री हो पारुनी धान दिनराती परिश्रम करी चाषी फलाइथिला सुनार फसल बिक्री मंडी को नहीं धान मात्र टार्गेट पूरण जो आउ संग्रह होनी धान शीत काकर पड़ रही हजार हजार बस्ता शेषे बाध्य दलाल को सगमाछ दर से सुनार फसल बिक्री करने को बाध्य चाषी से हीपरी संबलपुर भी देखा मिली समान स्थिति टोकन नहीं चाषी मंडी को जाउछि मात्र बिक्री हो पारुनी धान दक्षिण विभिन्न मंडी में पड़ रही क्विंटाल क्विंटाल धान बस्ता मंडी अचल जो उठुनी धान शीत काकर धान बस्ता को जगि रही चाषी प्रशासन पक्षर कौन पदक्षेप निषी देखाई असंतोष चाषी धान नहीं भर्ती जो भाटा भर्ती जीव धान भर्ती आज धान आनच कल चार दिन जाको धान ए भाटा भर्ती जीव जदि सरकार न नि तुम धान कौन कर हम पुराई देवु सरकार नहीं भोट मांगले जाए मंडी तो आरंभ चारटापड़ा मंडी चलला तापर तो टार्गेट नाई बोल लेम बाला सब कहीदे टोकन मात्र इश्यू सब धान उठू नहीं रात जगिबू कि किए जगिब आर एम सी बाला आसना कलेक्टर कहीदे मन को कहीदे चाषी हईरा होना रात शीत काकर रोक बाध्य सेपटे चाषी समस्या नहीं राज्य सरकार को टार्गेट करजेपी टोकन व्यवस्था जो चाषी समस्या पड़ी धान बिक्री नहबा पूर्व टार्गेट किभली पूरण है प्रश्न उठाई बीजेपी राज्य कृषक मोर्चा सभापति प्रदीप पुरोहित मंडी को आसी धान चाषी दलाल को बिक्री करने को बाध्य चौदहश टा पंद्रह टकर बिकवा मिलर्स मैंने जगी चाषी मंडी में हैरान हेब चाषी मंडी में धान बिक्री करें मिलर्स धान उठाइबे ना बाध्य चाषी चौदहश पंद्रह टकर धान अंडर रेट बिक्री कर मिलर्स ताक सिविल सप्लाई डिपार्टमेंट ओडिशार अधिकारी से लुट करेंगे ये योजन टोकन लैब्स हो टोकन व्यवस्था सबुथ्रु कदर्ज्य व्यवस्था सरकार कहते सबुथ्रु भल व्यवस्था कितु चाषी को शोषण करने बोध हुए सरकार ये टोकन व्यवस्था लागू कर कहीं पड़ रही ना प्रशासन चिंता ना सरकार चिंता ना कहारी चिंता से जो व्यवस्था अच्छी से व्यवस्था को आम समूल बंद करने भारतीय जनता पार्टी आग्रहर अच्छी चिंता कर दृष्टि आंदोलन अच्छी जो मैने टोकन हर आप पैक्स पाख को जो टार्गेट पहुँची पारना एवं वंचित अच्छी टोकन पाइबार ये सब व्यवस्था को नहीं आम धारण में बस कांदुची चाषी दी पैसा रोजगार करिबो एथिपाई दिनराती परिश्रम करथिला मात्र मंडी रे दलाल राज सक्रिय जोगु बढ़ी चाषी दुर्दशा
କୋରାପୁଟ ଜୟପୁରରୁ କିରଣ ରଞ୍ଜନୀ ଦାସ, କୁଚିଣ୍ଡାରୁ ସୌମ୍ୟରଞ୍ଜନ ଧଳ, ବିଜେପୁରରୁ ଆଦର୍ଶ ନାଥ, ସମ୍ବଲପୁରରୁ ମଳୟ ଭୋଇଙ୍କ ରିପୋର୍ଟ, ଅର୍ଗସ ନ୍ୟୁଜ୍। ତେବେ ସମୟ ସରିଛି, ବୁଲେଟିନ୍‌କୁ ଏଇଠି ରଖୁଛୁ, ନମସ୍କାର।